गाइस, वेलकम टू माय चैनल फैक्ट्स एंड फिगर्स। कई लोगों का मानना ये है कि सन से जो साउंड निकलता है वो ओम का है, पर क्या ये सच है? तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आपको सही जानकारी मिले और हम बस एक रियलिटी चेक कर रहे हैं। हमारा मकसद किसी रिलीजन को हर्ट करना नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सन मतलब सूर्य से जो वाइब्रेशन निकलती है उसका स्वर यानी कहें तो फ्रीक्वेंसी ओम से मिलती है, और ये खोज नासा के वैज्ञानिकों ने की है। यूनिवर्सिटी ऑफ शेफील्ड के एस्ट्रोनॉमर्स ने 2010 में फाइनली सन के वाइब्रेशंस को रिकॉर्ड करा गया। जैसे कि आपको पता है कि स्पेस में साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता, तो जब 2010 में इन वाइब्रेशंस को रिकॉर्ड करा गया और इसको ह्यूमन के फ्रीक्वेंसी में लाया गया, तो ये पता चला कि ये जो साउंड है ये सन के मैग्नेटिक फील्ड से निकलती है। पर क्या ये सच था? ये तो पूरी कहानी आगे ही पता चलेगी। अब जब 2010 में ये साउंड रिकॉर्ड करा गया तो ये पता चला कि ये है मैग्नेटिक लूप्स की वजह से। ये मैग्नेटिक लूप्स जो जनरेट होती है सन के अंदर से। स्पेस एजेंसी ने ये कहीं नहीं कहा कि ये जो हमिंग साउंड था इसे ओम इंटरप्रेट करा जा सकता है। किरण बेदी ने ट्वीट भी करा था, जो बिल्कुल ही फॉल्स क्लेम पाया गया। तो दोस्तों, हमें इस वीडियो में ये पता चलता है डाटा फ्रॉम ESA मतलब यूरोपियन स्पेस एजेंसी और सोहो मतलब सोलर एंड हेलोस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी से ये पता चला कि ये साउंड ओम नहीं था। ये साउंड का फ्रीक्वेंसी ओम से मिलती थी, पर ये पूर्ण रूप से ओम नहीं कहा जा सकता। सो गाइस, अब हम ये क्यों कर रहे हैं? हम ये सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि आपको हम सही जानकारी दे सकें और आपको सच्चाई से अवगत करा सकें। So guys, I hope you like the video. Do subscribe my channel and press the bell icon, so मैं जब भी आऊँ और जब भी मैं नई वीडियो पोस्ट करूँ तो आपको पता चले। गाइज, नेक्स्ट वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि ये होने वाली है भगवत गीता वर्सेस साइंस। मतलब कई ऐसी चीज़ें हैं जो साइंस भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, भगवत गीता में लिख चुकी हैं। तो बने रहिए मेरे साथ अगली वीडियो तक।